फ्रेंड्स ये गार्डन स्पीकर ये गार्डन स्पीकर है। बारिश में धूप में किसी से कोई दिक्कत नहीं से। ये लाइन नीचे नीचे से दब के यहाँ से ऐसे स्पीकरों में जा रही है। ये फ्रेंड्स नीचे इसमें सीमेंट से पूरा लगा के, कंक्रीट से और सीमेंट से लगा के पूरा तब इसको रख दिया है। ऐसे वो सामने सारे लाइन से देख सकते हैं आप। ये फ्रेंड्स वोल्ट में जुड़ता है, 100 वोल्ट लाइन में। एक ये रहा, ऐसे लगे हुए हैं डिस्टेंस। अब इसको फ्रेंड्स क्या पूरा एक लाइन में वोल्ट लाइन में जोड़ के वो रहा दूसरा वहाँ पे, ऐसे ही पूरा इधर चारों तरफ लगने के बाद इधर ये लगे हुए हैं फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स ऐसे लाइन में ले जा रखे हैं, जो दिख रही पीवीसी पाइप के अंदर से वायर जा रही है इसकी। उसमें से दूसरे स्पीकर में जैसे जा रहा है। इधर से साइड से पूरे गार्डन में आउटर आउटर उधर उधर पूरा बाहर बाहर ऐसे चारों तरफ इसको दूर दूर तक लगा सकते हैं, कई किलोमीटर तक भी वोल्ट की लाइन है।